नमस्कार दोस्तों, वीडियो क्लब यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज ये ट्रैक स्टार ट्रैक्टर 550 के बारे में बताएंगे आपको। नया ट्रैक्टर जो कि इसके बारे में प्राइस और इसका मॉडल। ये ट्रैक्टर पूरा 50 HP का ट्रैक्टर है। प्राइस की बात की जाए, इसमें दो ट्रैक्टर है, एक तो 550 और एक 550 डिलक्स। सिंगल 550 का प्राइस है 6,40,000 और 550 डिलक्स का प्राइस है 7,15,000। 50 HP का ट्रैक्टर है। इसमें बोरो स्टॉक की बात की जाए 88.9 का बोरो 120 के स्टॉक के साथ 2200 इंजन की रेटेड RPM ट्रैक्टर की है। 2979 सीसी का इंजन है। PTO HP इसकी 43 HP PTO है। 3 स्टेज वेट टाइप का इसका एयर क्लीनर है। 8+2 का इसमें गियर बॉक्स है। ऑयल इमरिस्ट ब्रेक है इसके ट्रैक्टर के, तेल में डूबे हुए। 1400 kg लिफ्ट कैपेसिटी है। सिंगल और डबल कल्च में ऑप्शनल आपके लिए। 63 HP का इसमें फ्यूल टैंक है। मैकेनिकल और पावर स्टीयरिंग ऑप्शनल इसमें आपके लिए। और ट्रैक्टर का कुल वेट, डिलक्स ट्रैक्टर का कुल वेट है 2035 kg और सिंगल 550 ट्रैक्टर का वेट है 1945 kg। और टायरों की बात की जाए, इसमें आगे टायर 6016 के हैं और पीछे टायरों की बात की जाए 14/28 के टायर इसमें कंपनी फिट है। कंपनी देती है 16/28 के। ये ट्रैक्टर है जो कि आप देख रहे हो। बीच में गियर है। डिलक्स में फ़र्क इतना है ताकि वो ट्रैक्टर डिलक्स से डबल PTO, रिवर्स PTO में और डबल PTO में वो ट्रैक्टर और पावर स्टीयरिंग में आता है। इतना फ़र्क है उसमें और इसमें। लिफ्ट कैपेसिटी 1400 kg है इसकी भी। गियर बॉक्स की बात की जाए, पर्सनल कांस्टेंट में इस गियर बॉक्स इसमें वो कुछ का ऊपर नीचे कर सका अपने काम के अकॉर्डिंग। चार्जिंग के लिए पॉइंट दे कंपनी में भी 12 वोल्ट का मोबाइल चार्जिंग के लिए। इधर ये रहा 2500 RPM ट्रैक्टर पूरा। ये सिंगल कल्च में ये गियर हैं। बीच में इसके 8+2 8 आगे की और 2 पीछे की। वो डिफरेंशियल लॉक के साथ दिया कंपनी पर। डिफरेंशियल लॉक इसमें हो रहा। सीट इसके एडजस्टेबल है वेट और हाइट के अकॉर्डिंग, आगे पीछे ऊपर नीचे कर सका। हाँ, 4 सिलेंडर बोस कंपनी का डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग ट्रैक्टर है। सिलेंडर यूज किया गया इसमें डबल एक्टिंग वाला। टूल बॉक्स साथ में ही है। आगे वेट दिया ताकि ट्रैक्टर वेट बैलेंस के लिए कंपनी ने आगे वेट दे रखा है इसमें। और इस ट्रैक्टर में ये 2 दिए हुए हैं, 4 यार देखो। 4 सिलेंडर ट्रैक्टर में यहाँ पे 4 होती हैं। इसमें 2 स्टॉक दिए हुए हैं 12 की वापसी के लिए। 63 लीटर फ्यूल टैंक इसमें भी। ऑप्शनल आप पावर स्टीयरिंग लेना चाहो तो क्या भाई। ट्रैक स्टार 550 ट्रैक्टर 50 HP का ट्रैक्टर है जो कि 42 HP PTO इसमें 48 की। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब। थैंक यू दोस्तों।